जो चेयरमैन सिमैप हमने पंजाब बैंक के साथ आज ये एम साइन किया जिसमें इंतहाई नरम शराइ पे आ, छोटे दरमियाने और बड़े दर्जे के कारोबारी हजरात को लोन दिए जाएंगे जो कि इस वक्त हाई इन्फ्लेशन और हाई इंटरेस्ट रेट है मार्केट में तो इस आ, जो स्कीम है मेरी तो दरख्वास्त तो होगी पूरी सर्जिकल इंडस्ट्री से कि इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं शिमैप का ऑफिस इसमें आपकी हर तरह की हेल्प करेगा के इसके लोन का प्रोसेस का और सारा तरीका हमारी टीम आ, बैंक ऑफ पंजाब की टीम के साथ मिल के इस पर काम कर रही है तो किसी भी तरह की मजीद इंफॉर्मेशन के लिए प्लीज़ रीच आउट टू तो सीमा थैंक यू वेरी मच ये असल मेरा नाम एस एम है और मैं बैंक ऑफ पंजाब में एस एम को हेड करता हूँ आज के मूल्यू के बाद आप लोगों के लिए आसान शराय जिसमें छोटे कर्जे एक लाख से ले कर लाख तक एक स्कीम में और एक लाख से लेकर दस लाख तक दूसरी स्कीम में अवेलेबल हैं कोलेटरन के बगैर पर्सनल गारंटी के ऊपर सिर्फ और जो पंजाब रोजगार स्कीम है उसमें मार्कअप रेट है पाँच फ़ीसद सालाना फिक्स्ड पाँच साल के लिए जो दूसरी स्कीम है प्राइम मिनिस्टर की यूथ लोन स्कीम उसमें आठ साल तक के कर्जे अवेलेबल हैं पाँच परसेंट सालाना पे फिक्स्ड तो आई थिंक आप लोगों के लिए ख़ासतौर तो पर सर्जिक इंडस्ट्री के जो वेंडर्स हैं जहाँ पे नीड क्रेडिट की बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन के लिए और क्लाटल नहीं है उन लोगों के लिए थे कि एक्सपिन्री मौका है अपने कारोबार को आगे बढ़ाने का और काम को बेहतर करना शुक्रिया नाइन परसेंट आप कैबर एटीन है और एंड यूजर को तीन परसेंट रहे है। आप इस तरह के किसी भी सोसाइटी में कितना वाइटल रोल प्ले करेंगे और बड़े अच्छे तरीके से जिनको जिनके पास आइडियाज हैं उनको एक्सेस टू फाइनेंस मिलेगा एंड देन दे यू नो क्लाइम ऑफ द लैडर ऑफ द सोसाइटी एंड देन यू नो आई आई हैपन टू जॉइन माई फैमिली बिजनेस एंड आई लर्न अ कंप्लीटली डिफरेंट लेसन एंड देट लेसन वॉज द बैंक ओनली गिव मानिंग टू दोलरेडी कॉट अ लॉट न डिनाई एज मच एज वी वॉन्ट बट दैस अफैक्ट जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं जो जो अपने अपने कारोबार करते हैं हम एक दूसरे के साथ अपनी स्टोरीज शेयर करते हैं कि जी हम दुनिया देखते हैं लोगों को मिलते हैं क्योंकि एक्सपोर्ट के साथ हमारा तल्लुक है और मोस्ट ऑफ द केसेज यूरोपियन और नॉर्थ अमेरिकन मार्केट्स में हमें एक्सेस है जाने का मौका मिलता है तक हमारा इतना टर्न ओवर है वो फला बंदा फला कंपनी में काम करता था लेफ्ट दैट कंपनी स्टार्टेड इज ओन बिजनेस और पिछले छह साल में उसका तीन मिलियन डॉलर का टर्न है हर एक स्टोरी अगर आप उसको डीपली देखें तो उसमें एक फर्क होता है एक्सेस टू फाइनेंस उन लोगों को एक्सेस टू फाइनेंस इतना इजी है कि जो भी आइडियाज ये नहीं है कि वो हमसे ज्यादा जीनियस है उनकी मार्केट ओके मार्केट के साइज का भी कुछ फर्क होगा लेकिन जो एक कॉमन डिनोमिनेटर इन सब में सामने आता है कि उनके पास आइडिया होता है और उनको फाइनेंस मिल जाता है तो वो बड़ी जल्दी अपने आइडियाज़ को इंप्लीमेंट कर सकते हैं मुजफ्फ़र साहब के साथ इस टॉपिक पे कुछ दो तीन महीने हमारी डिस्कशन रही है वी आर होपफुल बिजनेसिस कंडक्ट कर पाएंगे तो मेरी वी हैव हाई होप्स वो हमने आपके सामने रखे और यकीन आगे भी रखते रहेंगे कोशिश ये करेंगे कि इस इदारे के प्लेटफॉर्म से हम अपने मेंबर्स के लिए जो आसानियाँ पैदा कर सकें और आपकी टीम के साथ मिल जो काम किया जा सके वो किया जाए आ, इसी के साथ मैं दरख्वास्त दूँगा कि खोकर साहब जो हैं वो अपने कुछ ख्याल का इज़हार करें इस स्कीम के बारे में आप लोगों को थोड़ा सा इनलाइटन करें थैंक यू वेरी मच्छी इसको लिया और काम करते रहे really, दोज गैप्स जो कि पहले आए ताकि अगर हमें वो आइडिया नहीं होगा जहांगीर साहब शेयर नहीं करेंगे और कोई शेयर नहीं करेगा तो हम उसको उसको हम फिक्स नहीं कर सकते जैसा कि ख्वाजा साहब ने एक चीज़ का किया कि हमने अपना प्रोसेस चेंज कर दिया गवर्नमेंट स्कीम के अंदर नेबरहुड का चेक जो है दैट वाज नॉट आवर डिसीजन दैट वाज द गवर्नमेंट डिसीजन हमने उनसे अप्रूवल लेके जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये गवर्नमेंट की स्कीम है हमने उनसे अप्रूवल लेके उस प्रोसेस को चेंज कर दिया है कि जहाँ पे हमारा एम होगा जहाँ पे हमारा कोई अलायंस होगा वहाँ पे हमारी अपनी टीम कर लेगी और रेफरेंस लेटर उसको आ, अल्टरनेटिवली उसको कवर अप कर जाएगा तो आई डू होप कि वो जो बॉटल नेक थी वो ओवर हो जाएगी और बहुत सारे डूएबल जो कस्टमर हैं आ, उस उसके ज़रिए आप कंट्रीब्यूट करेंगे इंडस्ट्री के लिए हमें रेफ़र करके और डुएबल कस्टमर जितने आएंगे जो दोनों बाजवा साहब ने चीज़ें बताएँ एक्सेस टू फाइनेंस छोटे कस्टमर के लिए और उससे बड़ी चीज़ जो आजकल के ज़माने में है वो है डेट सर्विसिंग जो इस वक्त इशू है कि रीफाइनेंस की लाइन स्टेट बैंक के पास है नहीं वो दे नहीं रहे और एटीन परसेंट काइबर के ऊपर और प्लस बैंक के सलेक्ट के ऊपर चौबीस 25 परसेंट के ऊपर कोई बिजनेस ऐसा है नहीं जो इस डेट सर्विसिंग के होते हुए आप लाइन लेकर काम कर सकें तो दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी के आप एक्सपोर्ट रिफिनांस के रेट के ऊपर उससे भी कम रेट के ऊपर चार पाँच पे छः सात पे आप ये फैसिलिटी लेके ख़ुद भी काम कर सकते हैं अपने साथियों को भी कह सकते हैं एक एश्योरेंस हम यहाँ पे बिल्कुल दे के जा रहे हैं जितनी कंट्रीब्यूशन आप करेंगे इदारा डूएबल अपलिकेशन के लिए और हमारा लोकल ऑफिस ये हमें हेल्प करेंगे उसकी सक्सेस रेशो को बढ़ाने के लिए और ये एक्सपेक्ट नहीं करना चीज़ें जो पूरी करेगा सारी की सारी चीज़ें सो दैट पब्लिक मनी जो है वो रोटेट हो लेकिन आई एम कॉन्फिडेंट के इदारा जब इसके अंदर इंटरव्यू करेगा हमारा लोकल ऑफिस जो चूके सेटअप हो गया है और हाइली कम्पिटेंट गाय कंट्री एड एस एम ई ने हायर किया है दूसरे बैंक से तो एक वाज फ़र्क नज़र आ रहा आर्गेनाइजेशन जिसकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है पूरी दुनिया के लिए अपने मुल्क के लिए और हमारी जी डी पी में और फारे रिजर्व में तो हमारी कमिटमेंट है कि हम जब दोबारा यहाँ पे मिलें तो एक आ, फिगर के साथ मिलें वो फिगर्स एटलीस्ट जो पहला हमारी मीटिंग हो वह सौ मिलियन प्लस पे हो एंड अगेन पाँच सौ मिलियन वन बिलियन हमारे पास ना कोई पैसे की कमी है बैंक की अभी टाइप में ना स्कीम के कोई बजट में कमी है आनेस्टली स्पीकिंग फेडरल स्कीम भी अवेलेबल है और पंजाब की स्कीम भी अवेलेबल है ये हमारे ऊपर है बैंक ऑफ पंजाब के ऊपर और आपके ऊपर कि हम उसमें से कितना रस निकालते हैं पाकिस्तान में तकरीबन बत्तीस से पैंतीस लाख स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस हैं, जिसमें से तकरीबन दो से ढाई लाख के को आप मीडियम एंटरप्राइज कह सकते हैं ऐसे लोग जहाँ है मैंने खुद ऑन करो फोटो ट्वेंटी सर्जिकल के वेंडर उसके अलावा वेंडर ऑटो पार्ट्स के बिल्डर इवन ट्रैक्टर पार्ट्स के बिल्डर कोलेटरल नहीं है किसी के पास फैमिली ओन ज्वाइंट ओन फैमिली के साथ रहते हैं फैक्ट्री और सबकी किराए पे, और इतना बड़ा नंबर इस चीज को रिलाइज करते हुए ये गवर्नमेंट पाकिस्तान के साथ मिलकर पहले कामयाब जॉन्स की हुई अब वो रिब्रांड हो गई है एज पी एम यूथ बिजनेस लोन पंजाब रोजगार की माशा काम आपका है पुराने बैठे हैं बैंक भी है इस बिल का जिक्र हुआ था बीच में मैं खुद पहले दो हजार नौ से लेकर दो हजार पंद्रह तक आई वॉज दी तो ये मार्केट भी आप लोगों का बिजनेस भी ये मेरे लिए नया बिल्कुल बट वहां पर उस जमाने में, में मेरे हाथ में वो एनेबलिंग आप कह लें टूल्स नहीं थे टू रीली पेनेट्रेट इन टू द स्मॉल मार्केट क्लीन कैपिटल नहीं थी बैंक तो यहां बोर्ड की तरफ से हमें पूरी सपोर्ट है कि जो एक्सेस टू फाइनेंस में एक्चुअल काम है ना सिर्फ स्टेट बैंक बैंकों का सबसे बड़ा फर्क बाकी बैंक ये काम करते हैं स्टेट बैंक को पूरा करने के लिए और कुछ आप कह लें फ्रैंकली स्पीकिंग फॉर लैक ऑफ बेटर हम लोगों का यह कोर स्ट्रेंथ आपके बाकी भी जो लोग तशरीफ़ लाए हैं जी बहुत शुक्रिया आप सबका और आप यकीन मानें कि एक मुझे आज बड़ी खुशी हुई कि पाकिस्तान के अंदर अभी जैसे खोकसा फरमा रहे थे कि पैसे की कमी कोई नहीं पाकिस्तान में हम ये अल्फाज सुनने को तरस गए थे और आज मुझे बड़ी खुशी है कम से कम किसी बंदे के मुंह से यह सुना है कि हमारे पास पैसे की कमी नहीं है तो आज ये जो एम साइन होने जा रहा है और लाइक ऑल अदर मुस्लिम्स आई एम ऑप्टिमिस्टिक क्योंकि मुस्लिम जो है बड़े ऑप्टिमिस्टिक होते हैं हर चीज़ के अंदर ही तो इसके अंदर भी जो है ना मैं मुझे खुशी भी है और मेरी ये ख्वाहिश भी है कि अल्लाह करे कि आज का जो एम ओ यू साइन होने जा रहा है ये इंडस्ट्री के लिए और स्पेशली क्योंकि हम लोग फोकस कर रहे हैं जो स्मॉल इंटरप्रन्यर्स हैं और अल्लाह करे कि उनके लिए ये बड़ा बेनिफिशियल साबित हो और इंडस्ट्री उसके अंदर ग्रो करे इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो डेफिनेटली इस सेक्टर की एक्सपोर्ट ग्रो करेगी आप यकीन माने कि दुनिया के अंदर इस वक्त सिर्फ हम हैं जो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स बना रहे हैं और उसके अंदर हमारी एक्सपोर्ट चार सवा चार सौ मिलियन के ऊपर ही होती है लेकिन अगर अब तो बड़ा आसान हो गया कोई बंदा भी नेट पे बैठ के देख सकता है जो सर्जरी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनकी जो ट्रेडिंग हो रही है बिलियन यू डॉलर्स तो इसका मतलब यह है कि कुशल बहुत ज़्यादा है उसके अंदर हमारे लिए पोटेंशल बहुत ज़्यादा है सिर्फ ये है कि मैं ये समझता हूँ कि जब आप स्मॉल इंटरप्रीनियर्स को फोकस करके अगर आप उनको ऊपर उठाओगे तभी इंडस्ट्री जो है तौती करेगी